हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही इजी और हेल्दी रेसिपी। आज हम बनाएंगे जिंजर टर्मरिक टी, यानी कि अदरक और हल्दी की चाय। ये जिंजर टर्मरिक टी बहुत ही हेल्दी है। ये कोल्ड और कफ में यूज़फुल है, साथ में हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है, तो ये बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यह चाय बनाने के लिए हमें चाहिए गुड़, काली मिर्च, एक लेमन, हल्दी, अदरक और दालचीनी। सबसे पहले हम इन सारे मसालों को क्रश कर देंगे। तो मैंने अदरक को छिलके निकाल के क्रश कर दिया है, साथ में दालचीनी और काली मिर्च का भी पाउडर बना लिया है। तो अब हम गैस पर एक बर्तन लेंगे, उसमें हम 2 ग्लास पानी डालेंगे। पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए तब हम इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और हल्दी को पानी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। बाद में हम इसमें 1 चम्मच अदरक डालेंगे, जिसको हमने पहले क्रश कर दिया था। आधा चम्मच हम काली मिर्च पाउडर डालेंगे, 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर। इनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब साथ ही में हम यहाँ 1 चम्मच गुड़ डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से स्पून की मदद से मिक्स कर देंगे। हम इसे 5 से 7 मिनट मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर बॉईल करेंगे। देखिए 5 से 7 मिनट के बाद हमारी जिंजर टर्मरिक टी तैयार है और इसकी क्वांटिटी भी थोड़ी सी कम हो गई है। देखिए, तो हमारी टी अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब हम गैस ऑफ करके इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो अब हमारी जिंजर टर्मरिक टी थोड़ी सी ठंडी हो गई है, तो हम इसे स्ट्रेनर से छान लेते हैं। अब हम इसे कप में सर्व कर देते हैं। लेमन जूस भी ऐड कर देते हैं। यहाँ मैं आधा लेमन यूज़ कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। स्पून से हम मिक्स कर देंगे ताकि हमारा लेमन भी अच्छे से टी में मिक्स हो जाए। तो हमारी टर्मरिक जिंजर टी बिल्कुल बनकर रेडी है। ये बहुत ही हेल्दी है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और साथ ही में हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।